नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल हिटशॉट फिल्म में। आज की इस पार्ट में हम देखेंगे कि लैपटॉप का जो हार्ड डिस्क है, अगर वो हार्ड डिस्क प्रॉब्लम दे रहा है, जैसे नॉकिंग करना, जैसे आपका हार्ड डिस्क डिटेक्ट ना होना, तो इस कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं। ठीक है, देखिए हार्ड डिस्क नॉकिंग नहीं करता है, इसका मतलब क्या है कि आपका जो हार्ड डिस्क है वो एक साउंड क्रिएट करता है, जैसे कट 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 कट, ऐसे एक मैं बता रहा हूँ आपको करके, क्योंकि ऐसा एक साउंड आता है हार्ड डिस्क के अंदर से। ठीक है, तो एक्चुअली इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जो हार्ड डिस्क के अंदर जो डिस्क होती है और उस डिस्क के ऊपर जो हेड लगा हुआ होता है, वो हेड आपका रीड करने की कोशिश कर रहा है डिस्क को, लेकिन वो रीड कर नहीं पा रहा है, या फिर आपका जो हेड है वो हेड डिस्क के ऊपर अटक गया है। ठीक है, तो ये कुछ रीज़न है जिससे कि आपका हार्ड डिस्क नॉकिंग कर सकता है। तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, चलो फिर देखते हैं हम। हार्ड डिस्क एक हार्ड डिस्क है मेरे पास लैपटॉप का, उसको डिसअसेंबल करते हैं। डिसअसेंबल करके देखते हैं कि वो हमें क्या करना चाहिए। मतलब जो प्रोसीजर मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब आप हार्ड डिस्क को देखिए, ये जो मेरा प्रोसीजर है, इसमें मैं आपको हार्ड डिस्क खोल कर उसे डिसअसेंबल करके आपको मैं बताऊंगा कि करना क्या है। लेकिन मैं आपको वार्न करता हूं कि हार्ड डिस्क खोलने से पहले आपको ये समझ लेना है कि हार्ड डिस्क खोलने से आपका हार्ड डिस्क टोटली डैमेज हो सकता है। ठीक है, तो ये बहुत ही केयरफुली करना होता है, और ये करना है आपको अपने रिस्क पर। ठीक है, तो चलो फिर देखते हैं कि उस हार्ड डिस्क को हम कैसे रिपेयर कर सकते हैं। ओके, तो ये हार्ड डिस्क है, और ये हार्ड डिस्क देखिए, ये इसका टॉप साइड है और ये इसका जो है ये बॉटम साइड है। ठीक है, ये बॉटम व्यू है इसका और ये टॉप साइड है। ठीक है, तो देखिए इस हार्ड डिस्क को खोलने के लिए आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ ये एक प्लेट लगा हुआ होता है। ये मेटल का प्लेट है, लगा हुआ होता है, और ये मेटल का प्लेट यहाँ पे जो स्क्रू दी गए हैं, ये स्क्रू के हेल्प से इसको फिट किया जाता है अच्छे से। देखिए इसके ऊपर आप देख सकते हो, ये आपको कुछ स्टिकर्स दिखाई दे रहे हैं। देखिए इस स्टिकर्स के नीचे 4 स्क्रूज यहाँ पे दिए गए हैं, और बाकी 1 2 3 4, ठीक है, ऐसे ये 4 और ये 4 यहाँ पे स्क्रू दिए गए हैं। ठीक है, तो हार्ड डिस्क खोलने से पहले आपको केयरफुली ध्यान रखना है कि कोई स्टिकर्स के नीचे स्क्रू तो है नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम होता क्या है कि जब हम ये स्क्रू खोलते हैं हमें लगता है कि इसके नीचे कोई स्क्रू नहीं है, तो हम ये खोलने की कोशिश करते हैं। तो जब खोलने की कोशिश करते समय ये आपका थोड़ा सा बैंड भी हो सकता है, लेकिन ये बैंड आपका हार्ड डिस्क डैमेज कर सकता है। ठीक है, तो इसीलिए हमें ये बहुत ही केयरफुली आपको इसको डिसअसेंबल मतलब इसको खोलना होता है। ठीक है, तो ये कोई भी यहाँ पे आपको जो दिखाई दे रहा है, ये स्टिकर्स आपको यहाँ से हटाने होंगे। ठीक है, सबसे पहले तो देखिए अभी मैं एक एक स्क्रू यहाँ इसका जो है वो मैं खोल देता हूँ। ठीक है, अभी ये मैंने 4 स्क्रू तो खोल दिए, लेकिन देखिए ये स्टिकर के बीचों बीच आपको ये स्क्रू ड्राइवर को डालना है और यहाँ से उसको खोल देना है। ठीक है, देखिए ये जो स्टिकर्स होते हैं वो ऑटोमेटिकली बाहर निकल आएंगे। ठीक है, अब इस हार्ड डिस्क का जो प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम क्या है कि ये हार्ड डिस्क नॉकिंग करती है। चलो अभी मैंने ये इसका जो स्क्रूस है वो मैंने खोल दिया है। देखता हूँ मैं भी निकल नहीं रहा है, इसका मतलब कोई तो भी स्क्रू जो है इसका अच्छे से खुला नहीं है। ओके, ओके, आप देख सकते हो अभी मैंने ये जो हार्ड डिस्क है, इस हार्ड डिस्क को मैंने यहाँ पे
खोल दिया है। ठीक है, तो अभी देखिए अभी करना क्या है इस कंडीशन में। देखिए हेड, ये जो हेड है, ये हेड इस डिस्क के ऊपर यहाँ पे यहाँ पे स्टेबल है। ठीक है, तो हमें अभी करना क्या है, देखो बहुत ही केयरफुली करना है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो ये इसका हेड का ये जो है ये हेड असेंबली है ये पूरा। यहाँ पे देख सकते हो ये क्या है, ये हेड है, और यहाँ पे जो डिस्क आपको दिखाई दे जो चमक रही है ये क्या है, ये डिस्क है। ठीक है, तो हमें करना क्या है, बहुत ही केयरफुली देखिए इसको बीचों बीच यहाँ पे देख सकते हो आप, ये यहाँ पे है, ये एक स्क्रू होता है, ये इसका जो मोटर होता है इस डिस्क का, ये डिस्क के मोटर के ऊपर जो स्क्रू है, ये स्क्रू ड्राइवर से यहाँ से आपको पकड़ के रखना है। और ये जो हेड होता है, देखिए थोड़ा सा मैं लाइट में लेने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो इसको जो है वो ऊपर की तरफ उठा के धीरे धीरे आपको देखो धीरे बहुत ही सावधानी से उसको उठा के इस स्पिंडल के ऊपर लगा देना है, यहाँ पे रख देना है। ठीक है, तो देखिए अभी जब भी आप कोई हार्ड डिस्क को खोलते हो तो देखिए इसके ऊपर जो है डस्ट आ गया है, तो जब इसे खोलेंगे तो आपको बहुत ही डस्ट प्रूफ जगह पे इसको खोलना है, तो हार्ड डिस्क को कोई डैमेज नहीं होगा। ठीक है, कोई डैमेज नहीं होगा, तो इस हिसाब से इसको मतलब इस तरह से इसको खोलना है। ठीक है, तो देखिए अभी करना क्या है, मैंने इस हेड को इस तरफ मैं लेके आया हूँ, तो अभी हम क्या करते हैं, इसे अच्छे से फिट कर देते हैं। इसे जो है अभी हम देखिए ये जो हार्ड डिस्क होती है, ये इसका जो पैकिंग होता है ये बहुत ही एयर टाइट होता है। ठीक है, तो हमें भी इसे जब हम वापस से इसे फिट करेंगे तो ये एयर टाइट होना चाहिए। ठीक है, अभी एयर टाइट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको एयर टाइट बनाने के लिए से क्या कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो ये है कि इसके ऊपर जो अभी ये स्क्रू जो है, इसके ऊपर अगर आप कुछ ऐसा जेल जैसा मतलब ग्लू जैसा अगर आप थोड़ा सा लगा देते हो तो वो बेटर रहेगा। अगर आपको ऐसे लगता है तो यहाँ से भी आप लगा सकते हो। इसको बस इससे एयर टाइट होना चाहिए। हमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि ये जो है इसका जो पैकिंग है, ये पैकिंग एयर टाइट होना चाहिए। तो इससे क्या होगा, आपका हार्ड डिस्क जो है वो परफेक्टली वर्क करेगा। ठीक है, तो देखा आपने कैसे हार्ड डिस्क को मैंने डिसअसेंबल किया, और जो उसका जो हेड है वो हेड को मैंने
रेस्ट जो उसका मतलब रेस्ट पॉइंट होता है हेड का, बस मैंने उस रेस्ट पॉइंट पर मूव कर दिया। ठीक है, ये बहुत ही सिंपल है, बस आपको हार्ड डिस्क खोलकर इतना ही करना है और बहुत ही केयरफुली करना है, क्योंकि एक स्क्रैच हार्ड डिस्क पर एक स्क्रैच आपके हार्ड डिस्क को डैमेज कर सकता है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और देखते रहिए हिट शॉट फिल्म। थैंक यू।